साथियों नमस्कार, मैं अनुज डायमंड लाइट इंडस्ट्री से आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, हमारे YouTube चैनल आप डायमंड लाइट इंडस्ट्री को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, जहां आपको मिलने वाले सभी वीडियो का आनंद होगा। तो हम आपको आज आपके लिए लेकर आए हैं 9 वॉट एडवांस गामा प्रोडक्ट। जी साथियों, 9 वॉट एडवांस गामा LED के अंदर अब आप दे सकेंगे 1 साल गारंटी, जो प्रोडक्ट अब आपको नहीं होगी परेशानी। तो अब मैं बात करूंगा 9 वॉट एडवांस गामा LED। इसको एडवांस क्यों कहते हैं? तो साथियों, 9 वॉट एडवांस गामा LED के अंदर हम इस प्रोडक्ट को ड्राइवर के साथ भी कैपेसिटी प्रयोग करके हम इस LED के अंदर हमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी ड्राइवर की। हम इसको ड्राइवर वाले LED के साथ भी अगर कंप्रोमाइज़ करेंगे तो आप इस गामा को कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं। इसलिए इस प्रोडक्ट को 9 वॉट गामा एडवांस LED। इसलिए साथियों, अब मैं बात करूंगा 9 वॉट गामा LED बल्ब कैसे तैयार करते हैं। तो साथियों, DOB के अंदर फ्यूज और MOV पार्ट्स जैसे पार्ट्स होते हैं और इसके अंदर V2020 कैप, डिफ्यूज़र, हाउसिंग जैसे प्रोडक्ट को सब कैपेसिटी मिलाकर हम इस बल्ब को तैयार करते हैं। तो मैं अब आपको बताऊंगा LED बल्ब कैसे तैयार करते हैं। ये 9 वॉट एडवांस गामा बल्ब आपके सामने रेडी हो चुका है। इस बल्ब के अंदर अब हम क्वालिटी चेक करेंगे, ब्राइटनेस चेक करेंगे। तो आप देख पा रहे हैं इस बल्ब के अंदर बेहतरीन ब्राइटनेस के साथ ये बल्ब मात्र और मात्र 35 रुपये के अंदर हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो साथियों, 9 वॉट एडवांस गामा DOB बल्ब के अंदर अब आपको मात्र 35 रुपये के अंदर मिलने वाला ये प्रोडक्ट प्रॉपर रेडी हो चुका है। तो डायमंड लाइट इंडस्ट्री अब आपको संपूर्ण प्रकार से मटेरियल प्रोवाइड करती है, जो कि आज की वीडियो में हमने आपके लिए 9 वॉट एडवांस DOB गामा LED बल्ब तैयार किया है। हम आपको आपके एड्रेस तक माल पहुंचाकर प्रोवाइड करते हैं। तो हमारे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में नंबर हैं, आप उन नंबरों पे कॉल करके हमें ऑर्डर पुट कराइए और हम आपको आपके एड्रेस तक मटेरियल भिजवाते हैं। तो साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।